तेरे पास करोड़ों का माल पड़ा है, पूरा माल हड़प लूंगा, सारा जंगल छान मारूंगा, तेरे को फिर से मजदूर बना दूंगा। ये दीनत तूने ललकार, अब एक मेरी तरफ से ले। आने वाले सोमवार की सुबह सूरज निकलने से पहले 4:11 का मुहूर्त है। 2000 टन माल जाएगा चेन्नई बॉर्डर पार करके। दम है तो पकड़ के दिखा शेखावत। अगर एक भी लकड़ा पकड़ लिया ना तो मैं खुद सिंडिकेट छोड़ देगा, कुल्हाड़ी उठा के दिहाड़ी कमाएगा। दम है तो रोक के बता, दम है तो रोक के बता शेखावत। हे गाड़ी सगळे, दम है तो, अरे गाना ऐकला नाही काय? दम है तो रोक के बता शेखावत। रोक लेगा तो छूट लेगा मैं सिंडिकेट, उठाएगा कुल्हाड़ी कमाएगा दिहाड़ी।